ready? 1, 2, 3. Chicken and pork. This is Good morning दोस्तों, once again welcome back to my channel. So guys, अभी हम लोग जा रहे हैं Dumosuri Waterfall, which is located in Marpara. So guys, actually हम लोग जा रहे हैं for picnic and ये है हमारे पिकनिक के टीम मेंबर्स और ये सभी मारपाड़ा से ही है. मारपाड़ा योंग boys and girls. गाइस देखिए रास्ता बहुत जंगल जंगल हो गया है और कितना कंजेस्टेड है. तो फाइनली पहुंच गई है गाइस हम लोकेशन पे और देख सकते हो नज़ारा कितना अच्छा दिखता है. पूरा हरियाली, सिर्फ जंगल जंगल ग्रीन और पानी भी देखिए गाइस कितना प्योर है. Chicken and pork. this is this is ಇದೆ ಇದೊಂದ ಸಮಯ ಅಂದ್ರೆ एकदम ट्रेडिशनल ऑर्गेनिक 머리처럼 집에 나 얘네 여기 소리 오는 거 우리 저기 서프나 바디 되었대시. 얘들아 후대. 수모 수제 발거 보시하고.
anak gue habis kok. 밥이요. sunong. 아. One, two, three. Oh my god. 왜? Oh yeah.